एक ऐसी जगह है जहाँ इतनी बारिश होती है कि ये वर्ल्ड फेमस बन चुकी है। दोस्तों, ये जगह है चेरापूंजी, जो मेघालय में है। यहाँ दुनिया की सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। यहाँ इतनी ज़्यादा बारिश होती है कि कई दिनों तक रुकती नहीं। यहाँ के लोग बारिश से बचने के लिए स्पेशल तरीके यूज़ करते हैं। और सबसे यूनिक चीज़, यहाँ लिविंग रूट ब्रिजेस होते हैं जो पेड़ों की जड़ों से बने होते हैं। हर तरफ हरियाली, झरने, पहाड़, बादल, जो चेरापूंजी को काफी सुंदर बनाते हैं। जहाँ लोग बारिश से परेशान होते हैं, वहाँ चेरापूंजी में बारिश ही लाइफ है। दोस्तों, अगर आपको भी ये जगह अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।